ये देख लीजिए, ये कुछ अलग सिस्टम दिख रहा है फ्यूलिंग कराने के लिए। लेफ्ट हैंड साइड में ये पास इंडिकेटर के स्विच, ये हॉर्न के स्विच मुझे बहुत अच्छा लगा कि 650 शॉर्ट गन, मतलब ये हेलमेट जो है ये बनाई ही गई है शॉर्ट गन के लिए। मैं पहली बार देख रहा हूँ, हो सकता है ये चीज़ पहली बार इंट्रोड्यूस ही हुआ हो। ये जो लीवर्स आ रहे हैं ना ब्रेक के और क्लच के, ये ऑलरेडी एडजस्टेबल्स आपको दिए जा रहा है, साइड आफ्टर मार्केट लगाने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे इस पर भी लिखा हुआ है एकदम बड़े बड़े लेटर्स में, अगर दिख रहा हो तो रॉयल एनफील्ड। Kai, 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 nai, nai, nai.